તેનાલી રામા ધારાવાહિક જે બાળકોમાં ખૂબ જ પ્રિય છે અને બાળકોની સાથે સાથે મોટેરાઓ પણ હવે તે જોવાનું ચૂકતા નથી ત્યારે તેનાલી રામાના કલાકારો મેં ભી તેનાલી કન્ટેસ્ટ માટે અમદાવાદમાં પધાર્યા હતા. સોની સબ પર ઐતિહાસિક મનોરંજનકાર તેનાલીરામાએ રોચક હાસ્યથી ભરપૂર અને રસપ્રદ પાત્રો સાથે દર્શકોનું મનોરંજન કરવામાં કોઈ કસર બાકી રાખી નથી. આ શો રાજા કૃષ્ણદેવરાયના દરબારમાં દંતકથા સમાન કવિ તેનાલીરામાની વાર્તા કહે છે, જે પોતાની બુદ્ધિ અને ચાતુર્યનો સમયસર ઉપયોગ કરીને ગૂંચભરી સમસ્યાનો ઉકેલ કાઢે છે. આ શોને દેશભરના સર્વ ઉંમરના દર્શકો પાસેથી અદ્ભુત પ્રતિસાદ મળી રહ્યો છે. દર્શકો દ્વારા આપવામાં આવતા અંતર્ગત પ્રેમ બદલ તેમનો આભાર માનવા અને તેમની સાથે અમુક મોજ મસ્તી કરવા માટે તેનાલીરામાના કલાકારો અને ટીમ હાલમાં અજોડ કોન્ટેસ્ટ સાથે અમદાવાદ શહેરમાં આગમન થયું હતું. બાળકોમાં સૌ પ્રત્યે જોશ જોઈને સોની સબ દ્વારા અનોખી ફેન્સી ડ્રેસ કોન્ટેસ્ટનું આયોજન કરવામાં આવ્યું હતું, જેને મેં ભી તેનાલીરામા નામ આપવામાં આવ્યું હતું, જેમાં યુવા વાલા દર્શકોને ભવ્ય ઇનામ જીતવાની તક આપવામાં આવી હતી, જેમાં બાળકો તેમના પ્રશંસનીય પાત્ર તેનાલીરામાના વેશ સજીને તેમનો પ્રેમ દર્શાવશે. આ સ્પર્ધાને ઉત્તમ પ્રતિસાદ મળ્યો છે અને કલાકારો આજે તેનાલીરામાના વેશમાં સેકન્ડો બાળકો ઉતરી આવશે એવી ધારણા છે. કલાકારોને લોકો જે રીતે મળ્યા અને તેમનો પ્રેમ બતાવ્યો તે જોતા તેઓ પણ ભારે રોમાંચિત થઈ ગયા હતા, જેમાં રામાની ભૂમિકા ભજવતો કૃષ્ણ ભારદ્વાજ ભજવી રહ્યા છે અને તેઓ અમદાવાદમાં આ રોમાંચિત કન્ટેસ્ટનો હિસ્સો બનવા માટે તેઓ ભારે રોમાંચિત જોવા મળ્યા હતા. અમદાવાદના આ વાલા અને મીઠા લોકો સાથે સમય વિતાવવા માટે ભારે ઉત્સુક જણાતા હતા. ઉપરાંત આ શહેરમાં અમુક વિખ્યાત નાસ્તાનો સ્વાદ પણ તેઓ માણશે. આ ધારાવાહિકમાં તથાચાર્યની ભૂમિકા ભજવતા અભિનેતા પંકજ બેરી પણ અમદાવાદમાં તેમના ચાહકોને મળવા અને ખાસ કરીને બાળકોને શોમાં તેમના મનગમતા પાત્રોના વેશમાં જોવાની તેમનામાં ભારે ઉત્સુકતા જોવા મળી હતી. સોની સબ પર તેનાલીરામા પ્રાચીન ભારતના અત્યંત નામાંકિત કવિમાંથી એક તેનાલીરામા અને તેની બુદ્ધિ અને ચતુરાઈની વાર્તા છે, જેમાં તે રાજા કૃષ્ણદેવરાયના દરબારમાં ઉદ્ભવતી દરેક સમસ્યાનો ચપટી વગાડતા ઉકેલ લાવી દે છે. આ ઉપરાંત તેમણે પોતાના વિચારો રજૂ કર્યા હતા. ZS TV બ્યુરો રિપોર્ટ અમદાવાદ. जी सो तेनालीरामा का कैरेक्टर जो है वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट कैरेक्टर है. जैसा कि मैंने अभी कॉन्फ्रेंस में बताया कि इतना इंटेलिजेंट कैरेक्टर मुझे टीवी पर देखने के लिए नहीं मिला था. बहुत स्पिरिचुअल है, बहुत फिलोसॉफिकल है, बहुत मॉरलिस्टिक है, डिटेक्टिव है, बदमाश है, शरारती है, बहुत प्यारा इंसान है. तो ये सारी क्वालिटीज़ जो आपको एक गाय नेक्स्ट डोर में देखने को मिलेगी वही है जो कि हर स्टोरी के एंड में, हर ट्रैक के एंड में हीरोइक तरीके से बाहर आता है. कन्वेंशनल हीरो नहीं है, लेकिन क्योंकि वो जिस तरीके से अपने प्रॉब्लम से डील करता है लाइफ में वो उसको हीरो बनाता है. और वो बहुत आई गेस वही सबसे बड़ी USP है इस कैरेक्टर की. सो दैट्स तेनालीरामा फॉर यू. एंड आज मैं अहमदाबाद में आया हूँ इस कॉन्टेस्ट के लिए जिसका नाम है मैं भी तेनालीरामा, जहाँ पे बच्चे तेनालीरामा के गेटअप में अपना इंटेलिजेंस, अपनी चतुराई प्रूफ करेंगे और मैं उनमें से एक विनर सिलेक्ट करूंगा जिनको अवार्ड मिलेगा. अभी तो फिलहाल तेनालीरामा चल रहा है, बाकी चलमन जीतवा जाइए पार्ट 2 जो मेरी पहली फिल्म आई थी चलमन जीतवा जाइए, उसका सीक्वल आएगा इस साल के एंड में. तो बस उसकी शूटिंग होगी, कुछ महीनों में शुरू हो जाएगी. उसके अलावा तो और कुछ भी नहीं है अभी फिलहाल. तेनालीरामा सबसे पहले नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम पंकज बेरी है. मैं तेनालीरामा शो में राजगुरु तथाचार्य का किरदार कर रहा हूँ, जो शो का नेगेटिव करेक्टर है, एंटागनिस्ट है. लेकिन वो ऐसा नेगेटिव करेक्टर है जिसको लोग नफरत भी करते हैं और उतना ही, जितनी नफरत करते हैं उतना ही प्यार भी करते हैं, क्योंकि ये थोड़ा कॉमिकल विलन है और भरपूर करेक्टर है. जैसे मैंने पहले भी कहा कि 9 के 9 रस इस किरदार में आपको मिल जाएंगे और बच्चे इस करेक्टर को बहुत पसंद कर रहे हैं, बूढ़े भी पसंद कर रहे हैं, सभी लोग पसंद कर रहे हैं. आप लोगों का बहुत प्यार मिल रहा है इस किरदार को, हमारे शो को बहुत प्यार मिल रहा है, जिसके लिए मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ. अब बात रही हमारे शो की, हमारा शो आप लोग देख रहे हैं, हमारा शो बहुत कामयाब शो है. आपका आशीर्वाद हमारे शो पर
है और आपका आशीर्वाद हमारे शो पर बना रहे, इसके लिए हम आपसे प्रार्थना करते हैं, गुजारिश करते हैं। आज हम आए हैं अहमदाबाद में एक खास मकसद से। हमारा मकसद है, जबकि मैं स्पेशली आया हूँ, कि मुझे जो पंडित रामाकृष्णा है ना, इससे मैं बहुत तंग आ चुका हूँ, बहुत परेशान करता है मेरे को। बुद्धिमान है, चतुर है, दिमाग बहुत है पंडित रामाकृष्णा के पास। मैं जो चाल चलता हूँ उसको काट देता है, जो मैं षड्यंत्र चलता हूँ उस पर यह भारी पड़ जाता है। और बार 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 पंडित रामाकृष्णा तथाचार्य को हरा रहा है, तो तथाचार्य ने डिसाइड किया कि भाई मैं जाऊँगा 21वीं शताब्दी में और वहाँ जाऊँगा मैं अहमदाबाद में, क्योंकि तथाचार्य को भी पता चला कि वहाँ पर एक बालक है जो पंडित रामाकृष्णा जैसा ही चतुर चालाक बुद्धिमान है। तो हम बालक या बालिका जो है उसको ढूंढने के लिए, उसकी खोज के लिए हम स्पेशल, जो हमारा मकसद है उसके लिए हम यहाँ अहमदाबाद में आए हैं। तो आज हम वो बालक या बालिका को चुन लेंगे और उसको साथ लेके हम विजयनगर जाएंगे और उसके बाद फिर पंडित रामाकृष्णा की मैं बैंड बजाऊंगा। जी मेरा क्या है एज एन एक्टर, अगर पंकज बेरी से आपने सवाल किया था, हाँ मेरा थोड़ा सा, मेरा अलग अलग किस्म के मैं किरदार करता रहता हूँ। मैंने एक फिल्म की थी जिसमें मैंने 108 साल के बुढ़े का रोल किया था, एक काम किया था जिसमें अंधे का रोल किया था, एक अभी फिल्म करके आया हूँ जिसमें मैं विलन हूँ, एक और फिल्म कर रहा हूँ जिसमें मैं एक छोटे बच्चे का बाप हूँ जो बहुत इमोशनल किरदार है, एक मेरी कुछ शॉर्ट फिल्म है जिसको बहुत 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 बड़ा अवार्ड मिला है, जिसके मैं अभी यहाँ पे मतलब जिक्र नहीं कर सकता क्योंकि वो फिल्म अभी शॉर्ट फिल्म 22 मिनट की शॉर्ट फिल्म है जो अभी इंडिया में रिलीज़ नहीं हुई, उसको कैलिफोर्निया में बहुत बड़ा अवार्ड मिला है। और वो मेरी प्रोड्यूसर जब आएगी वहाँ से और उस फिल्म को रिलीज़ करेगी तो मेरे लिए बड़ी खुशी की बात होगी जब वो अवार्ड का जिक्र सबके सामने आएगा। सो हाँ, बेसिकली किरदार, अब मैं जहाँ तक मतलब मैं अपने आप को बहुत लकी मानता हूँ कि तथाचार्य जैसा मजबूत और वेरी मीठी रोल, एक एक्टर की भूख क्या होती है, एक एक्टर की भूख यही होती है कि एक जेन्युइन एक्टर की भूख क्या होती है कि उसको बहुत मीठी रोल करने को मिले, ऐसा रोल करने को मिले जिसमें किरदार की में बहुत गहराई हो, बहुत उसमें डायमेंशंस हों, बहुत उतार चढ़ाव हों, तो वो सब कुछ तथाचार्य में है। मेरी लकी, मैं बहुत खुशकिस्मत हूँ, मैं हमेशा चैनल का और प्रोड्यूसर का शुक्रिया अदा करता हूँ इस बात के लिए कि मुझे तथाचार्य के रोल के लिए चुना। अब मैं भविष्य में भी ऐसे ही मजबूत और भारी भरकम और ताकतवर किरदार करना चाहूँगा और करूँगा।